पहले पत्ते को किसी के प्रेशर के अंदर में रखेंगे जिससे वो ना हिले। थोड़ा सा पेस्ट लगा दिए, ब्लोअर से इसको हीट करेंगे। टेम्परेचर रहेगा 250। 10-15 सेकंड लगेगा, उसके बाद ये उखड़ जाएगा। देखिए उठ गया। फिर थोड़ा सा और पेस्ट लगा के डिसोल्डर विक से पुराना जितना रांगा है उसको उठा लेंगे। इस समय सोल्डरिंग का टेम्परेचर रहेगा 300। हल्के हाथों से करेंगे, ज़्यादा प्रेशर मत दीजिएगा। ज़्यादा प्रेशर देने से इसका फॉयल निकल जाएगा। थोड़ा सा पीपीडी लगा देंगे। पीपीडी का टेम्परेचर 183। ये मैकेनिक का है, थोड़ा सा लगाएंगे। इससे क्या होगा कि उसका कनेक्टर का जितना भी लाइन था फॉयल का वो ऊपर उठ जाएगा। थोड़ा सा अच्छा लगेगा, लगाने में अच्छा ही लगेगा। इस समय टेम्परेचर रहेगा सोल्डरिंग आयरन का 250। इसमें हम इस्तेमाल कर रहे हैं छोटा आयरन। जो करेंगे एकदम हल्का हाथों से करेंगे, ज़्यादा प्रेशर मत दीजिएगा। कनेक्टर के उसके ऊपर बैठा देंगे। थोड़ा सा मेज़रमेंट कर लीजिएगा जिससे कि कनेक्टर एकदम वो जो फॉयल लाइन है उसके ऊपर ही बैठे, इधर उधर ना चला जाए। इस बार ब्लोअर से टेम्परेचर देंगे 230, क्योंकि मैंने इस्तेमाल किया है 183। 230 से ये बैठ जाएगा। ज़्यादा टेम्परेचर देने से क्या होगा कि उसका जो है फॉयल फूल जाएगा। हवा रहेगा 0, एकदम हवा कम, सबसे कम। मैं जो ब्लोअर इस्तेमाल कर रहा हूँ उसका मॉडल नंबर है 857 DW+। थिनर से थोड़ा सा वॉश कर लेंगे। बैठ गया है एकदम। थोड़ा सा वॉश कर लेंगे क्योंकि वजन रहता है बहुत। चलिए बैठ गया। इसी तरह का वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक बटन प्रेस करें। धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार। आपका दिन